Yes, students, now we will start your chapter 3, trigonometry functions. Trigonometry is what? It is something, it is a basically branch of mathematics. As you have learned that geometry, right? Metry word shows that it is a branch of mathematics. It means we learn about the measurement. Here trigonometry word is the Greek word, which is the combination of three words, that is trigon and metry. Tri means three, gon means lamb, and metry means measurement, in which we will deal three sided figure, that is triangle, in the trigonometry. You have learned in the class 10 about sine, cos, tan, sec, cosec, cot. You learned that in the right angle triangle, we know that we are having hypotenuse, right angle triangle, hypotenuse, perpendicular, and base. The side opposite to the 90 degree angle, that is your hypotenuse, right? This is your perpendicular and this is your base. You know very well sine theta equals to P upon H, cos theta equals to B upon H, tan theta equals to P upon B. Cosec is the reciprocal of sine, sec is the reciprocal of cos, and cot is the reciprocal of tan. Now you will learn two type of measurement. वैसे तो ये तीन होते हैं, लेकिन वी विल लर्न हियर टू टाइप्स ऑफ मेजरमेंट. वन इज सेक्सागेसिमल एंड सेकेंड इज रेडियन सिस्टम, दैट इज डिग्री सिस्टम. सेक्सागेसिमल मतलब डिग्री सिस्टम, विच यू नो अर्ली दैट 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री. इसका मतलब क्या होता है बेटा? जब हम 360 डिग्री को 60 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, इट मीन्स वी आर कंसिडरिंग सेक्सागेसिमल सिस्टम. 360 डिवाइड बाय 60 कॉट 6 इट मीन 1 डिग्री इक्वल टू 60 मिनट एंड 1 मिनट इक्वल टू 60 सेकेंड एंड 1 मिनट इक्वल टू 60 डिग्री ऑल्सो. यू नो वेरी वेल 1 मिनट इक्वल टू 6 डिग्री, राइट? नाउ नेक्स्ट, दैट इज रेडियल सिस्टम, दैट इज सर्कुलर सिस्टम. इस इन द सर्कुलर सिस्टम यू नो दिस इज द सर्कल. हियर If I will make sector, right? This is your angle theta, right? And this is my radius, and this is the length of the arc. There is a relation between theta, L, and R. That is, theta equals to L upon R. Now see why we are considering. In this system, the relation between theta and L and R. You will consider L and R in centimeter only, and then your theta will be coming in radian, right? Now see the relation between degree and radian. That means 2 pi radian equal to 360 degree. It means if I am having any angle in degree form, and I have to convert into radian, degree to radian. See, degree to radian. What I will do? I will multiply by pi upon 180, right? And when I convert any radian, any angle which is given into radian, I have to convert into degree. कुछ भी नहीं, इसको opposite कर दीजिए, multiply by 180 upon pi. As you know very well, pi is the irrational number, and you know irrational number cannot come into the denominator. So here we will put the value of pi, that is equal to 22/7. We will discuss how to do the question, to solve the questions in the class. Now you know very well 30, 45, 60, 90 degree. 30 degree ko agar main pi by 180 se multiply karti hu, you got pi by 6. In the same manner, 45 degree into pi by 180, you will be getting pi by 4. In the same manner, you can get these different value of radian for the given degree value. Now you know very well this table: sine 0, 0, sine 30 1 by 2, sine 45 1 by root 2. You know this table already. Here, now see one thing: when you are given any angle in minus form, sine minus theta, cos minus theta, tan minus theta, right? What you will do? आपको कुछ भी नहीं करना, केवल एक लॉजिक याद करिए. कॉस पर
माइनस का इफेक्ट कॉस और सेक पर, माइनस का इफेक्ट नहीं पड़ता। अगर मेरा एंगल कॉस का नेगेटिव है तो डेट विल बिकम पॉजिटिव, बाकी सब में माइनस साइन बाहर आ जाएगा। लर्न करने का तरीका, कॉस और सेक पर माइनस का इफेक्ट नहीं पड़ता तो वो कॉस माइनस थीटा विल बिकम कॉस थीटा, सेक माइनस थीटा विल बिकम सेक थीटा, राइट। नाउ सी, दिस इज द चार्ट फॉर होल ट्रिग्नोमेट्री। सी व्हाट आई विल डू हियर, आपके चार क्वाड्रेंट होते हैं, फर्स्ट सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ। आपको क्या याद करना है, सी ए एस एंड टी, राइट। कास्ट आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, क्या याद करेंगे हम, कास्ट। आप बस इसका ये याद रखिए, सी ए एस एंड टी। ए मीन्स ऑल, ए मीन्स ऑल, ए मीन्स हो गया हमारा ऑल। इट मीन्स इन दिस फर्स्ट क्वाड्रेंट ऑल द, इट मीन्स इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट ऑल सिक्स रेशियोज विल पॉजिटिव। इन फर्स्ट क्वाड्रेंट ऑल द सिक्स रेशियोज विल बी पॉजिटिव। इन सेकेंड क्वाड्रेंट इट इज द होम ऑफ एस, एस मीन्स साइन। इट मीन्स इन द सेकेंड क्वाड्रेंट ओनली साइन विल पॉजिटिव एंड साइन का रेसिप्रोकल कोसेक इज पॉजिटिव, बाकी के चार रेशियो विल बी नेगेटिव। इन द थर्ड क्वाड्रेंट, व्हाट इज द होम ऑफ थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट इज द होम ऑफ टेन, राइट। तो इन दिस थर्ड क्वाड्रेंट टेन इज द पॉजिटिव, टेन एंड टेन का रेसिप्रोकल क्वाड, बाकी के चारों नेगेटिव। इन द सेम मैनर फोर्थ क्वाड्रेंट किसका घर है, कॉस का, तो कॉस और सेक हमारे पॉजिटिव होंगे, बाकी के चार नेगेटिव। एक चीज और देखिए, अब आप यहाँ पे जो आप एंगल करते हैं, जो आप एंगल करते हैं, ध्यान से देखो, ये जो एंगल होता है ये होता है स्टार्ट फ्रॉम जीरो, राइट, जीरो टू 90, राइट, एंड 90 टू 180, राइट, एंड 180 टू 270, राइट, एंड देन 270 टू 360। अगर मैं आपसे पूछती हूँ साइन 120 की वैल्यू क्या होगी, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू लर्न 120 विल लाई बिटवीन 90 टू 180। तो मुझे केवल इतना पता लग गया 120 डिग्री एंगल विल बी पॉजिटिव इन दिस सेकंड क्वाड्रेंट। 120 डिग्री एंगल मेरा कहाँ आ रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट में, एंड सेकंड क्वाड्रेंट किसका घर है, साइन का, एंड आई एम आस्किंग साइन 120, दैट मीन्स साइन यहाँ पर पॉजिटिव है। मुझे आंसर नहीं पता साइन 120 का क्या होगा, लेकिन मुझे साइन का पूरा आइडिया लग गया कि साइन का यहाँ पर मेरा क्या होगा, साइन विल बी पॉजिटिव इन दिस एरिया, साइन विल बी पॉजिटिव, राइट। नाउ सी, अगर मैंने बोला आपको साइन 120, आपने देख लिया साइन 120 हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में आया और हमारा आंसर पॉजिटिव होगा। अब आप देखो साइन को हम ब्रेक करेंगे, कैसे ब्रेक करेंगे, साइन 180 माइनस 60, राइट राइट। अब साइन तो पॉजिटिव है तो क्या हो जाएगा, साइन 180 माइनस थीटा विल बिकम साइन थीटा, तो ये क्या हो गया मेरा साइन 60, एंड साइन 60 विल बिकम व्हाट, रूट 3/2, राइट। नाउ हियर इज द टेबल, यू विल मेक दिस टेबल बाय द प्रीवियस चार्ट एंड यू विल गॉट ऑल द फॉर्मूलास, राइट। नाउ दीज आर द आइडेंटिटीज वी हैव लर्न इन क्लास 10, साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर इक्वल टू 1, sec स्क्वायर माइनस tan स्क्वायर इक्वल टू 1, cosec स्क्वायर माइनस cot स्क्वायर इज इक्वल टू 1। नाउ दीज आर न्यू आइडेंटिटीज, साइन x प्लस y इक्वल टू साइन x cos y प्लस cos x sin y, ऐसे माइनस की है, साइन x माइनस y इक्वल टू साइन x cos y माइनस cos x sin y, मतलब एक बार साइन आएगा एक बार cos आएगा। नाउ नेक्स्ट कॉस एक्स प्लस वाई, इसको आपको कैसे याद करना है, कॉस के फॉर्म में कॉस एक साथ आएगा, साइन एक साथ आएगा, प्लस के साइन हो, अगर आपके पास प्लस का साइन है तो आपकी आइडेंटिटी में माइनस आएगा, यहाँ प्लस है तो इधर माइनस आएगा और यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस आएगा, राइट। तो कॉस एक्स प्लस वाई विल बिकम कॉस एक्स कॉस वाई माइनस साइन एक्स साइन वाई, ऐसे ही कॉस एक्स माइनस वाई कॉस एक्स कॉस वाई माइनस है तो प्लस आ गया, प्लस साइन एक्स साइन वाई। नाउ यू विल लर्न 10x plus y will be equal to 10x plus 10y upon 1 minus 10x 10y. 10x minus y equals to 10x minus 10y upon 1 minus 10, 1 plus 10x 10y.
cot x plus y, cot x cot y minus 1 upon cot y plus cot x. Cot x minus y equals to cot x cot y plus 1 upon cot y minus cot x. Beta, you will learn these identities. Trigonometry is very much easy if you will learn the formula. अगर हमें फॉर्मूले याद नहीं होंगे तो ट्रिग्नोमेट्रिक क्वेश्चंस वी कैन नॉट सॉल्व एट ऑल. नाउ सी, आई यूज्ड टू से दीज थ्री आइडेंटिटीज, आई यूज्ड टू से दीज आर द मैजिकल फॉर्मूलाज, दीज आर द मैजिकल फॉर्मूलाज. इन 11th क्लास, इन 12th क्लास वी विल यूज दीज फॉर्मूलाज 100 एंड मेनी मोर टाइम्स. cos 2x equals to cos square x minus sin square x. अब मैं cos square को क्या लिख देती हूँ, 1 माइनस साइन स्क्वायर, तो आई विल गेट 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर. यदि मैं साइन स्क्वायर को 1 माइनस कॉस स्क्वायर लिख देती हूँ, आई विल गेट 2 कॉस स्क्वायर एक्स माइनस 1. तो कॉस 2x के मेरे पास चार फॉर्मूले हैं. 1 इज कॉस स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर एक्स, सेकेंड 2 कॉस स्क्वायर एक्स माइनस 1, थर्ड 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर एक्स, नेक्स्ट 1 माइनस टेन स्क्वायर अपॉन 1 प्लस टेन स्क्वायर. साइन 2x के दो फॉर्मूले हैं, साइन 2x इक्वल टू 2 साइन एक्स कॉस एक्स इक्वल टू 2 टेन एक्स अपॉन 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स. टेन 2x 210x upon 1 minus 10 square x. I have said these angles name as double angle formulas. यदि यहाँ मेरा 2x है तो मेरा यहाँ पर x आ रहा है. अगर मेरे क्वेश्चन में यहाँ पर x होगा तो यहाँ क्या आ जाएगा, x by 2, right? Triple angle formulas, sin 3x equal to 3 sin x minus 4 sin cube x, cos 3x equal to 4 cos cube x minus 3 cos x, tan 3x equal to 3 tan x minus 10 cube x upon 1 minus 3 tan square x. इनको हम बोलते हैं C and D formulas. Actually we used to say these as trigonometry formulas. Cos x plus cos y equal to 2 cos x plus y upon 2 into, this is what, into cos x minus y by 2. Now cos x minus cos y, 2 sin x plus y by 2 into sin x minus y by 2, और माइनस साइन आपका बाहर है. साइन एक्स प्लस साइन वाई इक्वल टू 2 साइन एक्स प्लस वाई बाय 2 इंटू कॉस एक्स माइनस वाई बाय 2. साइन एक्स माइनस साइन वाई 2 कॉस एक्स प्लस वाई बाय 2 इंटू साइन एक्स माइनस वाई बाय 2. राइट, नाउ नेक्स्ट, दीज आर द प्रोडक्ट फॉर्मूलाज. फर्स्ट इज 2 कॉस एक्स कॉस वाई इक्वल्स टू कॉस एक्स प्लस वाई प्लस कॉस एक्स माइनस वाई. सेकेंड 2 sin x sin y equals to cos x minus y minus cos x plus y. Third, 2 sin x cos y equals to sin x plus y plus sin x minus y. Fourth, 2 cos x sin y equals to sin x plus y minus sin x minus y. In the class, I will give you the trick how to learn the formulas. Trigonometry is nothing. It is a game which we can enjoy, which we can play by using all the formulas. You will enjoy it a lot if you will learn all the formulas. But agar formula hame yaad nahi hote, to we can do nothing in the trigonometry. तो फर्स्ट काम हमें क्या करना है, हमें सारे फॉर्मूलेस लिख के याद करने हैं. देन वी विल डू व्हाट, वी विल एंजॉय आवर ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर. राइट.